मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के बारे में बताऊंगी। आज मैं आप लोगों को चित्र के द्वारा कुछ लोगों से मिलाऊंगी। देखिए, ये कौन-कौन से लोग हैं? यह खेती करता है, यह देश की रक्षा करता है, यह तैरता है, यह गाना गाती है, यहाँ पढ़ने जाते हैं, ये लोग साथ पढ़ते हैं, ये चित्र बनाता है, यह पत्र बांटता है। दूसरी बार मैं अपनी बात कम शब्दों में कहूंगी। जैसे हम सब कह सकते हैं, जो खेती करता है किसान, जो देश की रक्षा करता है सैनिक, जो तैरता है तैराक, जो गाना गाती हो गायिका, जहाँ पढ़ने जाते हैं पाठशाला, जो साथ पढ़ता हो सहपाठी, जो चित्र बनाता हो चित्रकार, जो पत्र बांटता हो डाकिया। यानी मैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया है। कम शब्दों में बात कहना भी एक कला है। भाषा को सरल और प्रभावशाली बनाने के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। चलिए, अब मैं आप लोगों को लिख के बता रही हूँ। ध्यान से आप सब मेरे साथ लिखेंगे। जो खेती करता है किसान, लिखिए मेरे साथ। क में छोटी की मात्रा की, स में आ की मात्रा सा, न, किसान। जो खेती करता है किसान, जो देश की रक्षा करता है सैनिक, स में है की मात्रा सै, न में छोटी की मात्रा नी, क सैनिक। जो तैरता है तैराक, तो में ए की मात्रा तय, रो में आ की मात्रा रा, को तैराक। जो गाना गाती हो गायिका, गो में आ की मात्रा गा, यो में छोटी की मात्रा ई, को में आ की मात्रा का, गायिका। जहाँ पढ़ने जाते हैं पाठशाला, पौ में आ की मात्रा पा, ठ शा, ल में आ की मात्रा ला, पाठशाला। सबने लिखा? चलिए आगे देखिए। जो साथ पढ़ता हो सहपाठी, स ह, प में आ की मात्रा पा, ठ में बड़ी इ की मात्रा ठी, सहपाठी। जो चित्र बनाता हो चित्रकार, च में छोटी इ की मात्रा ची, त्र चित्र, क में आ की मात्रा का, र चित्रकार। जो पत्र बांटता हो डाकिया, ड में आ की मात्रा डा, क में छोटी की मात्रा की, य में आ की मात्रा या, डाकिया। फिर से एक बार देखिए। जो खेती करता है किसान, जो देश की रक्षा करता है सैनिक, जो तैरता है तैराक, जो गाना गाती हो गायिका, जहाँ पढ़ने जाते हैं
पाठशाला, जो साथ पढ़ता हो सहपाठी, जो चित्र बनाता हो चित्रकार, जो पत्र बांटता हो डाकिया। उम्मीद करती हूँ बेटा आप सबको एक शब्द समझ में आ गया होगा। इसे आप लोग हिंदी की क्लास और कॉपी में सुंदर सुंदर अक्षर में लिखकर याद करेंगे। बाय बेटा, हैव अ नाइस डे।